अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये 3 मरला का हमारा एक और प्रोजेक्ट जो तैयारी के मराहल के बिल्कुल करीब है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देख सकते हैं आप कितना ज़बरदस्त छोटा सा नक्शा। ये लॉन्ड्री होगी, ये गैराज के साथ अटैच वॉशरूम है। इससे आगे ये टाइल्स लगी हुई है कितनी ज़बरदस्त, आप देख सकते हैं। अभी मार्बल की तैयारी हो रही है, सीलिंग का काम हो रहा है। ये टीवी लॉन्च हो गया, छोटा सा किचन सीढ़ी के साथ नीचे दिया हुआ है। साथ ही इसकी मार्बल की जो फिलिंग भी हो गई है सारी। ये कॉरिडोर, ये बेडरूम स्मॉल, साथ अटैच वॉशरूम सामने ऊपर वेंटिलेशन के लिए। कितना ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह। ये दोनों कमरों के साथ अटैच है। ये देखें आप, ये वॉशरूम में टाइल्स का काम हो चुका है। सीलिंग का काम भी तकरीबन कंप्लीट हो गया। इंशाल्लाह बहुत जल्दी है जो है इसको कंप्लीट तैयारी देनी है इंशाल्लाह हमने। तो बताइएगा फ्रेंड्स कैसा लगा नक्शा आपको। जज़ाकल्लाह।